जो चोर गाड़ी चुरा कर ले जाते हैं आज उन्हीं गाड़ियों का पापड़े बने। आइए देखते हैं कौन सी गाड़ी का पापड़े बनेगा। देखते हैं दोस्तों कौन गाड़ी का पापड़े बनेगा। यही है वो गाड़ी जो चोरी हुई थी, लेकिन इसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। चोर की गाड़ी का हाल तो देखो।